we have made you into meat. Another thing, Rupa Sanatan, their bhajan, that is called Goshtanandi and Bhajanandi. They are called Bhajanandi. Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada, he manifested the Goshtanandi, understand? Staying together, the devotees and do Bhajanandi. That is called Goshtanandi. Bhajanandi, those who bhajan sadhana alone, not thinking anything, just remembering past times of Krishna, sometimes write book, they are writing books. Yes? If anybody will come, speak Harikatha or something. So two kinds of bhajan. So you decide which, what kind of bhajan do you want to prefer? You prefer which one? You understand my question or not? Yes. There are two kinds of bhajan. One called Goshtanandi, another is called Bhajanandi. The main thing is that so much weakness and anarthas in the heart, and even I'm choosing one part or another part, then anisita bhajan is, mind is unstable. So what is what I'm saying? So you have to prepare Goshtanandi, not Bhajanandi. So can it be bhajan, staying together all the devotees? Goshtanandi is also the householder, another is called renouncer. What do you prefer in again? Do you understand? Yes. I tried so many times to be renounced, but then something is happening. You try, I believe, but your sanskar is another, not giving. You want. The same thing Arjuna, he asked Krishna, I know what is good, want what is bad. Ena baladupi nejita. One who always by force means, he absorbed to enjoy the material sense gratification. True. Yeah. So that time Krishna told, Kamu iso krodo iso rajoguna samatthi. The influence of Maya, because of rajoguna and tamoguna and sattaguna. Yeah. By renouncing, chanting, hearing, talking, bhajan and sadhan, they will slowly develop your spiritual life. This is the process actually. Asma sastra pramanam te kajya akajya gavasthito. What you will do, what not you will do, then everything has prescribed in scripture, shastra. You are intelligent or not? You are intelligent. I want to believe, but sometimes... Then you know it. What is good, what is bad. नहीं कह सकते कि हमने जानता नहीं, किंतु वो माया की जो त्रिगुणात्मक तो माया जो है उसको करा देते, वो करा देते, ये नहीं कह सकते हो कि आप जानते नहीं हैं, ये सब तोड़ लेते हैं, ये सब आपके को लेने इधर ही सब क्लास होगी ना भाई तस्मा शास्त्र प्रमाणम एक कार्य अकार्य व्यवस्थित हो क्या करना क्या नहीं करना व्हाट विल डू व्हाट नॉट विल डू एवरीथिंग हैज प्रिस्क्राइब्ड इन स्क्रिप्चर्स दिस इज भागवत गीता से गृहस्थ हैज टू फॉलो द रूल्स एंड रेगुलेशन ऑफ गृहस्थ
If you are renounced order person, follow the rules and regulations of renounced order. You cannot stay in marginal way. Karstamya Vrani is a good. Understand? You cannot stay in the middle. From this side or this side. But this is the problem happen now, because cannot, and like, or undecision stage, or just sometimes want this, then sometimes want this. It's a Buddha Vikalpa. Yes. You have to decide yourself what to do, what not to do. This is the process. Kidhar jana hai, kidhar nahi jana hai. Understand? Yeah. When money coming, then you thinking where you will go. And no money, then thinking where you go. Vrindavan. Vrindavan. Like, as you told, I want to find some balance, but I cannot find this. This is coming like critical sides, in one side or another side, like this. Already I told, this is not your, now you have no fault, already you did. Then, now already you have come in this material world. Now, Maya is very powerful. Devi Jesa Gunamayi Mama Maya Dhrutra. Maya. So, surrender to Krishna is saying. Not so easy to conquer Maya. Mama Maya Dhrutra. This is my Maya is very powerful. Yes. Which Maya? Daivi Maya. Divine energy, yes. Daivi Maya. Jesa, Gunami, Mama Maya, Dhritaya. Mami Vajav Prapadanta Maya Metan Karani. Tattva Siddhanta, many years, many years also experience. Mm. He knows everything. Many years? How many years? More than 10 years. Twelve. 12 years. You have many experience, you have many knowledge. Vijnana without Vijnana is useless. Vijnana is not coming, only Vijnana. If you practice then, Prabhupada will practice then Vijnana will come. 12 years practice. Only the creator knowledge is not enough. Vijnana coming. When Vijnana means realization will come. That time your mind will be fixed. You have to fix your mind. Again and again, Krishna told to Arjuna the same word. And different ways, again and again, same thing actually. You know the Bhagavad Gita, Krishna told to Arjuna the same thing actually, again and again, this way, this way, this way. Saying one thing, Sarvadhaman Puritajya. But before this, he explained him, this is your nature, you should follow this. Arjuna says, according to so many scriptures, that. Yes? Then finally Krishna says, I said you this,
okay, you can follow yourself, but I say you should follow your nature. This is your nature, go this. And then don't worry anything, you will have everything. Because there are different nature of the living entities. Yeah, this is my question. Yeah. These are different different nature of the living entities. And this nature, swabhav, always is one. And fixed, not fixed, always is one. Changeable. When jiva was in conditioned stage, baddha dasa, his nature always changes. So in this way, mind also changes. By meaning what you describe. Not so easy to control mind. But two ways also saying this. How to control your mind? Abhyasana, vairagya to dikha. Abhyasana, vairagya to dikha. Abhyas and vairagya. Abhyas means practice. Vairagya means renunciation. Abhyasana, vairagya to dikha. This is the process. Okay. You have many experience or not? Some experience I have, yes. Life is experience. Okay, then how to get guidance? How to get guidance? And where? Guru Vaishnava Shastra is giving the guidance. But how to accept their instruction? How sab theek ho? When you surrender, they will accept others. If you surrender, then you will accept his instruction. Others. Jeev Satantra. Satantra understand? He can go bhajan. Bhajan ya maya kani bhi ja sakta hai na bhajan. Satantra means independence. This is the nature. Lord, he gives this the potency, sakti, in the heart of the living entity. What the potency? What did he say? Independent. Yes, this is another question. In one side, one to surrender completely, but in another side, these desires of independence sometimes come in and distort his mind. Do bhajan and sadhana chant holy and pray to Krishna. Tato dukkha kahitam. Only thing you are to do. Now in this material world, suffering. Cannot go away from the clutches of the Maya. Maya ke haath se nikal jaane, jaan nahi sakte. Anyhow, pray to Krishna. Then another thing, in Bhagavad Gita, Krishna also says that, what is called, this doubts, very, very bad things, doubts. If we are, have doubts in something, and we should leave all our doubts. Gurudev ko chhodenge. But also they come in. Like
So many times in my life I pray to Krishna, like, yes, you give me like power to understand your that you exist, this, even sometimes challenge, like if this will happen, then I should 100% like believe that you are hearing my prayers and all these things. But because of Maya's nature is coming, like this consciousness covering with ignorance, and again this doubt is coming. You should not surrender to Krishna blessing. Mm-hmm. But again and again pray, then listen. Not one day listen. Listen again and again. Again and again. Yeah? Not to do. Ate Krishna bhaje kare. गुरु सेवा में माया जाल छुपे पाए श्री कृष्ण चाहिए कृष्ण भजे करे गुरु सेवा कृष्ण भजन गुरु सेवा देन माया देवी से प्रश्नते कृष्ण भजे करे गुरु सेवा माया जाल छुपे पाए श्री कृष्ण Take time, one day, but maybe not one life, but need also many lives. Many, many bars, committing many kinds of offenses, many kinds of bad things. Everything, not the quick, you can get the result. You understand? Hey, धन्यवाद प्रभु जी तुम्हारे दर्शन तो दुर्लभ हो जाता है आपको दर्शन करते हैं किसको दर्शन करेंगे आपको दर्शन करता हूँ मुझे कहाँ निकालते हैं आते हैं इसके सुनने के हरि कथा सुनाते हैं अरे कथा तो हमारे हरि कथा सुनने तो मेरे जीवन की काम है है नहीं यहाँ पे बाहर गए हाँ। यहाँ से निकले तो थे ना जनार सिंह नॉट द गुड विकल्प गुड विकल्प इन डिसीजन स्टेज व्हाट टू डू देन what to do. This I fixed. Is the main thing. Manishtika bhajan means this also. And unsteadiness bhajana pukya. First is what? Utsaham. In the beginning, so much? All simples have to come, yes. In decision stage. You have to take decision. In the beginning so much enthusiastic coming. Then you have the samui vati. Then vanatarva, big and thin. Coming up and down. Then buddha vikalpa. Buddha Vikala means indecision stage. What to do or not to do. Then Niyamakshama, unable to maintain the all the rules and regulations of the scripture. Then Niyamakshama, besides Sanghara, struggling enjoying the sense gratifications. That's why besides Sanghara. Environment is struggling. Then Parangarangi, dancing in the waves of name, fame, reputation. Anishtita.
You have to cross this line. What do you want? What do you want? Like good. And also fixed to me. So many obstacles will come in your life. आगे के लिए सबके जीवन में अनेक प्रकार बाधाएं तो आए. इफ यू वॉक ऑन द स्ट्रीट सो मेनी स्टोन्स टेबल स्टोन्स बट यू हैव टू वॉक बट सो मेनी ऑब्स्टेकल्स समटाइम्स यू आर फीलिंग पेन यू फीट पैर में चोट लग जाता है कि नहीं लिटिल बिट अनबैलेंस योर फीट मे बी फॉल डाउन यू फॉल डाउन यू ब्रोक योर लेग यू कैन मेच अच्छी व्यक्ति रखते हैं चल थोड़ा सा पैर फिसल गए पैर टूट जाए होता ही है और किसी के नहीं होता हजारों लोग रास्ते में चल रहे हैं कल ही नहीं चलते सबको तो पैर फिसलता नहीं किसी के फिर चल जाता लेकिन ट्रेन स्टेशन में खड़ी होने की चांस हजार लोग ट्रेन ट्रेन कर दे जाते बड़े बड़े जंक्शन में हावड़ा जंक्शन और जहाँ जाए बड़े बड़े जंक्शन में है कोई किसी के साथ बात करने की समय नहीं कौन गिधाड़ तो दौड़ रहे वो भी पता भी नहीं चल ठीक है यार लोग जा रहे यार लोग जा रहे तो आ रहे हैं कोई काम नहीं कोई उसमें कोई दो एक व्यक्ति के लिए पैर भी फिसल जाता गिर जाता किसी से धक्का भी लग जाता है वही ऐसे कहते मानव जीवन संसार में इसी प्रकार ही है आप नहीं कह सकते उसके लगे ही नहीं मुझे ब्रेक में लग गया है सब अपने पूर्व जन्म के कर्म के अनुसार शब्द चल भगवान की इच्छा से चल रास्ता में चलते हैं कभी भी पैर में चोट लग जाती नहीं लगती इसके मतलब नहीं है हमें क्या हमें चलना बंद कर दें अथवा रास्ता को तोड़ फोड़ करके बाइक को निश्चित कर दें समझ में आ रहा रास्ता में चलना ही पड़ेगा हम ही संसार में आए हैं ये संसार दुखमय है अभी जानते हैं ये दुखमय संसार में हमें चलना पड़ेगा जीवन में अपने लक्ष्य तक पहुँच जब तक लक्ष्य तक नहीं पहुँचे तब तक चलते रहो लिखा रहता है बड़े बड़े बांध पानी से नहीं लिखा रहा जीवन में चलना पड़ेगा हमारी भजन राज जो उसी प्रकार ही अप डाउन तो है ही नहीं काम क्रोध लोभ मोह मौज मास्टर वो भी भरा हुआ है उसी प्रकार इस भजन राज्य में चलना भगवान की प्रार्थना करते कौन कहाँ तक पहुँचे अनंत जीव अनंत है अपन चलते कोई स्वर्ग में जा रहे हैं कोई महालोक चरणलोक तपलोक सत्यलोक पहुँच जा रहे हैं कोई ब्रह्मलोक पार से पहुँच जा रहे हैं उसके ऊपर सदाशिव लोग वैकुंठ लोग राम लोग फिर
द्वारिका मथुरा और पहुंचते हैं तो फिर वृंदावन को उनका कुमार तो वही देख रहे आश्चर्य जो तो भागवतम मृत ग्रंथ में गोपकुमार के चरित्र वर्णन करते हुए चलो सनातन गोस्वामी को दिखा रहे कितने लोग चलते जा रहे हैं समटाइम यू शुड नॉट होपलेस Everything is well. You are thinking nothing favor or unfavor, this is not the same. You think you are not alone. किया वो भी मान जो भी मान नहीं पाएगा होगा प्यारी वही श्री राम जी को वी वॉन्ट मैनी थिंग्स बट वॉट विल हैपन डिपेंड ऑन कृष्ण जीवन में और सब ठीक है जीवन में हम सभी चाहते हैं कुछ हमें मिले उतना ही मिलेगा उतना ही हमें प्राप्ति होगी जितने हमारे भाग में है जीवन में उसी प्रकार चलना पड़ेगा आप उसी मान करके चलो यू हैव टू चेंज दिस गेट टू भजन इन साधन टू नोन एको विक्षे समालुरा नाना पक्षी विहंगमा प्रातः शाम के समय में आप क्या देखते हैं पार्क में बगीचा में बड़ा पेड़ है उस पेड़ में अनेक जो पक्षी जो है घोंसले बनाते हैं और देखो सूर्यास्त के बाद सत्संग से आप देखे होंगे सारे पक्षियाँ क्या तो घोंसले में बैठ करके किचमच किचमच सारे रात चीन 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 अपने अपने प्रातः काल में क्या होता है सब उड़ करके एक भजन चंद्र करके चले जाते इसलिए शास्त्र धर्म में एक वृक्ष समाहुरा नाना पक्षी भ्यम जमा प्रातः प्रातः काल में सारे पक्षी घूम करके चल रहा है पूर्व का पश्चिम उत्तर दक्षिण सब घूम घूम के घूम देगा देखा है छत पर जाग देव कितने पक्षी कहाँ जा रहे हैं पता नहीं है जाते हैं क्या सब एक साथ अपने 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 भोजन आदि सामग्री आदि जो संग्रह करने के लिए चलेंगे आप फिर सूर्यास्त में सब लौट करके आते हैं दो चार भी लोग के कहीं बह दे के घर में वो तो उसी प्रकार की मानव जीवन भी उसी प्रकार पहले हमारे जीवन की इतिहास अपने विचार अपने जीवन की इतिहास जैसे जैसे हम कर्म करके आए उसे कर्म के अंदर सब फल आ रहे हम एक दूसरे के ऊपर दोष लगा रहे मिथ्या दोष लगाए कुछ दास कह रहे हैं काल ही कर्म काल ही कर्म ही ईश्वर ही इस मिथ्या दोष मिथ्या दोष जब कोई जीवन में कुछ घट जाता है तो हम भगवान को आरोप लगा देते हैं कि भगवान ने तुमने ऐसे करा दिया है जब अच्छी चीज़ आते हैं तो भगवान के हम नहीं कहते कहते
एंड वो सब सोचते हैं मैंने मेहनत किया मुझे प्राप्ति हुई है, किंतु तुम्हारे मेहनत किया तुमने प्राप्ति किया, बात तो सही है, किंतु मेहनत करने की एक शक्ति किसने दिया? प्रेरणा किसने दिया? भगवान ने दिया। कर्मीवाद, यही कर्मीवाद ही कहते हैं हमने किया है, किंतु वास्तव में नहीं, भगवान प्रेरणा देते हैं, भगवान शक्ति देते हैं, तब हम कुछ करते हैं है? इसलिए सदा सर्वदा सर्वदा क्या सुख में क्या दुख में भगवान के स्मरण है। इसलिए वो क्या हिंदी में छुपाई, सुख में सब करे दुख में ही करे ना, यदि दुख में सुमिरन करे तो दुख कहीं, दुख में सुमिरन करे हैं, यदि सुख में सुमिरन करे तो दुख कहीं, दुख का। अच्छा बताओ, जब जीवन में कोई कष्ट आता है तब हम भगवान की स्मरण करते हैं, सुख जब आ जाता है तो हम भगवान के भूल जाते हैं, कहते सुख और दुख में दोनों ही समय क्या करो, भगवान के स्मरण करते हैं। ये सुख और दुख ये हमारा क्या है, फल है, सुख और दुख रूपी फल को हम चक्र हैं। वो दुख और सुख आता किस कैसे, हमारे पूर्वजनों के कर्म के अनुसार। इस संसार में दुख हो अथवा सुख ही हो, जो कुछ भी आ रहे हैं अपने कर्म पूर्वजन की कर्म के फल, प्राप्त कर्म के फल के रूप में आ रहे हो, क्या करें अब हैं। इसलिए प्राप्त कर्म कैसे नष्ट हो उसके लिए हमें चेष्टा करनी है, उसके लिए तो करिए भक्ति करो, भक्ति करते करते भजन करते करते सुख और दुख दोनों ही विनाश, दुख तो बिना से कहते सुख भी बिना से होते, क्योंकि जब तक आपके अच्छे कर्म रहे पुण्य कर्म रहे उसके लिए भोगने आना पड़ेगा। इसलिए भगवान क्या करते हैं, पाप और पुण्य दोनों के ही नष्ट करते, वो अभी वो समय इन माने इन द बिगिनिंग वो नहीं है, क्योंकि जो पहले पर दो भगवान उत्साह देते हैं, जसानु अनुग्रहणामी हरी से तद्धने सनई भागवत, जसानु अनुग्रह जिसके वास्तव रूप में जिसको मैं कृपा कर देता हूँ धीरे धीरे उसके सारे आसक्ति वस्तु के मैं ले लेता हूँ। अभी तो भगवान देंगे सब, ध्रुव को दिया, युधिष्ठिर महाराज को दिया है, ध्रुव तो इसने थक गया प्रार्थना करते थे प्रभु मुझे नहीं चाहिए, वरम न जाचे मैं तो कांच के टुकड़े खोजने के लिए आया था, और आपके देव दुर्लभ देवता के भी दुर्लभ आपके चरण कमल के दर्शन हो गए, इसे करें करें ध्रुव महाराज करें वरम न जाचे, मुझे आपसे कुछ बौर मांगने की प्रेरणा होने मत, मुझे नहीं चाहिए कुछ है। तथापि भगवान कह रहे नहीं ये नहीं, हमारे पास जो आते हैं मैं उनको देता हूँ है, भगवान के निकट कोई भी आ जाए भगवान उसे देते हैं, ये नहीं कर देंगे। यदि भगवान ध्रुव के यदि नहीं देते, ध्रुव के क्या दिया था जानते हैं, 36,000 साल तक निष्कंटक राजत्व है, कितने साल, क्योंकि ध्रुव की तपस्या की मूल में यही तो था ना, आकांक्षा रहा थे जो जिस भावना लेकर के भगवान के भगवान के पास आते भगवान उसे इच्छा को पूरा करते है। कोई कहते हैं मुझे कुछ नहीं चाहिए, एक गलत शब्द है,
तो भगवान जानते, सर्वांतर जामी भगवान जानते हैं। तो भगवान क्या करते हैं, उसके वो इच्छा को पूरा कर देते हैं और पूरा करके फिर उनकी शुद्धा भक्ति दे देते हैं। जाओ तुम राजगद्दी में बैठने के लिए तो तपस्या कर, ध्रुव घर संसार छोड़ करके आप किस लिए आए थे जंगल में? उनके माता ने, स्टेप माता ने उनकी अर्थात बैठने से मना, सुरुचि सुरुचि ने उनको उनके पिताजी के गोद से उनके पटक बैठने नहीं दी है। आज क्योंकि इसी तो मन कारण था, भजन हम कर रहे हैं, पूछा जाए इस लोगों को से पूछा जाए बाबा भजन किस लिए कर रहे हैं, क्या चाहिए आप, किस कारण से भजन कर रहे हैं। हर व्यक्ति की इच्छा अलग प्रकार ही है, अलग अलग है। कोई चाहते हैं संसार की वस्तु मुझे प्राप्ति हो, स्त्री पुत्र धन संपत्ति प्राप्ति हो, तो भगवान उपाय प्राप्त अकामो सर्व कामो मोक्ष कामो उदारुधि तीव्रेण भक्ति जो बिनो पुरुष पर अपमान। कोई कामना वासना लेकर के जो भगवान के पास आते हैं, भगवान उसकी सारी कामना से वो पूरा कर देते ठीक है बात देते हैं ले। कर देते ध्रुव के कर दिया सब प्रहलाद आदि युधिष्ठिर महाराज कर तो। ये नहीं जो भगवान दे तो नहीं, भगवान दे दे किंतु हम कितने परिमाण एक्सेप्ट कर सकते उसके निर्भर करते ये भगवान दे रहे सबको। ये तो कोई भजन करे अथवा नहीं करे तब भी भगवान देते, आप भजन करने वाले तो देंगे, जो भजन करते हैं भगवान उसको देंगे, जो नहीं करते उसको भी तो देते हैं। जिसके उदाहरण दे रहे हैं जैसे हवा, एयर, सूर्य सूर्य की किरण है, सबको दे नहीं समान रूप से, केवल बाहर बैठो हवा आ जाए दरवाजा बंद करके बैठो हवा कहाँ से है, बाहर बैठो हवा आते सूर्यालोक सनरेज सब कुछ, एक चोर की भी देता है एक साधु की भी देते हैं। इसलिए श्रीमद् भागवत में अवधूत महाराज 24 गुरु के बारे में बताया, कितने गुरु एक एक करके बताया, शिक्षा इससे हम क्या शिक्षा विचार नहीं दे रहे, जो जिसके जितना जिसके कैपेसिटी है ग्रहण सुजा लोग जो है सामने मिट्टी पर पड़ता है, जल पर जल के ऊपर पड़ता है, तो वो ताप अपने अपने अधिकार के अनुसार रूप ग्रहण करता है। मिट्टी के ऊपर पड़ने से अधिक गर्म हो जाता है, बालू के ऊपर पड़े हैं वो अधिक ताप ग्रहण कर लेते, जल के ऊपर पड़े वो ताप धीरे धीरे कम हो, सब अपने अपने आधार आधार में एक्सेप्टिव कैपेसिटी को ग्रहण कर लेते। भगवत कृपा सबके ऊपर हो रहे ऐसे नहीं करते, जैसे सूर्य की किरण सब में पड़ता है, किंतु अपने अपने अधिकार के अनुसार। सूर्य की किरण सबसे अधिक कौन ग्रहण कर लेते हैं जानते,
बताओ सूर्य के जो किरण जो है ताप जो है किरण में ताप जो है तो अधिक कौन ग्रहण कर लेता है क्या सैंड सूर्य कांत मणि एक प्रकार मणि है इसी कहा जाता है सूर्य कांत मणि कहा जाता है उसके सूर्य किरण उस पर पड़ने पर ऐसे लगते हैं सेकंड सन जैसे लगता है सूर्य के सारे ताप उसमें आकर के रिफ्लेक्ट हो गए इसका तो सूर्य कांत मणि नाम है सारी क्या सूर्य कांत मणि सूर्य एक प्रकार के मणि कहा जाता है जल उसके उसके ऊपर सूर्य की किरण पड़ने पर सूर्य की ताप को वो अधिकरण करे जिससे लग गए अतः द्वितीय सेकंड सन जैसे सूर्य कांत मणि को उदाहरण मनी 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 जेम्स ज्वेल्स एक प्रकार ज्वेल्स सभी उतने ही ग्रहण करते हैं अपने अपने अधिकार के अनुसार जैसे मिट्टी सूर्य की किरण ग्रहण करता है जल में पड़ता है जल भी सूर्य की किरण ग्रहण करता है लेकिन सब अपने अधिकार में ग्रहण भगवान की कृपा सबके ऊपर वर्षित हो रहा है वो उतने ही ग्रहण कर लेते हैं अपने अधिकार के ये कहानी कहते हैं यू अंडरस्टैंड सब अपने अपने अधिकार के अनुसार कौन कितना परिमाण ग्रहण करता है अधिकार अधिकार इज क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशन द क्वालिफिकेशन इज अकॉर्डिंग टू योर संस्कार और योर कर्म इज लाइक कैपेसिटी एक्वायरिंग कैपेसिटी जिसको जितने परिमाण उतना ही परिमाण के आधार जिसको जैसे संस्कार प्रयोजन के संस्कार एक ही शिक्षक स्कूल में शिक्षा देते हैं सेम टीचर सी इज मेनी वन स्टूडेंट्स और हजारों स्टूडेंट्स हैं नॉलेज ऑफ स्टूडेंट्स ही हैं जिसके जिस प्रकार प्रयोजन के संस्कार है वो उतना ही ग्रहण करते और उनकी भी वो भी अर्थ भी अलग अलग ले रहे हैं हम बोल रहे हैं एक और समझना अलग अलग व्यक्ति की समझना अलग अलग व्यक्ति गौरव और पांडव और उनकी गुरु कौन है तो अर्जुन के ऊपर इतने कृपा कैसे अर्जुन सारे पिता को ग्रहण कर संस्कार और उसमें भी है भगवत कृपा आधार भी है एक शब्द की तरह नहीं बोल सकते सब अपने अपने अधिकार के अनुसार ग्रहण करते हैं संस्कार चित्त जिसके जितने परिमाण क्या बोल रहे निर्मल हुआ वो उतने पर परिमाण ग्रहण करें चुंबक के काम क्या है मैग्नेट्स के काम क्या है लोहे क्यों लोहा है उसको
किंतु देखो लोहा में यदि ये लगा उसी प्रकार जीत के हृदय में अनेक अनर्थ है, वो अनर्थ को क्या करना पड़ता है, जो जम पड़ा हुआ है, जम समय लोहे में जम भी पड़ा हुआ है, क्या करना जीत के क्लीन अप है। जिसे महापुरुष संत कहा है चेतो सर्व मार्जनम भव महा दावन निर्वापन श्री देव चेतो आनंद निवर्तन पुनः प्रस्ताव सभी अपने अपने अधिकार भगवान भी इसी प्रकार वैचित्र में जगत की सृष्टि वैरायटी वैचित्रता ही है। ये आनंद के उत्सव माना आनंद के उत्सव क्या है वैचित्र इस जगत की वैचित्रता है, जगत में दशरथ वैचित्र भाव मृत वैचित्र भगवान में उसी प्रकार लीला जैसे जैसे भक्त होते हैं उस भक्त के निकट भगवान किसी प्रकार लीला आदि प्रकाश वैचित्रता ही सब जगह में बट माइंड जगत में वैचित्रता है। इमली के पत्ता देखा इमली के पेड़ देखा कि नहीं वृंदावन में जाओ और गोपीनाथ भवन के पास इमली तला है ना है, इमली के पेड़ है कितना हजारों पत्ते हैं, एक पत्ते दूसरे पत्ते से पहले कहीं आपको जितने लोग बढ़े पाँच दस सबकी सकल सबकी भाव सबसे भगवान ने सृष्टि को किया भगवान सृष्टि का एक कोई क्या बोले वो ये ले कर गए जैसे एक ही साथ में नहीं रहे आया कि नहीं क्या चीज और व्हाट सांचा डाइस एक ही डाइस में नहीं करेंगे एक भी चीज करता और अगर लोग है तो डाइस बोले ना फर्मा फर्मा बोलते हैं फर्मा फ्रेम एक ही नहीं करेंगे तो नहीं अलग अलग उनके सब एक बार मैं उसको क्या बोले वृंदावन में वो भागवत जो करते हैं चतुर्वेदी चतुर्वेदी योगी नंदन ठाकुर बस और एक खाते क्या अनिरुद्ध ये सब पहले काफी जो है पुराण है और बाकी देवों के नंदन तो अभी अभी आए हैं तो उसमें एक बहुत हस्तक करके कहा है जो मैंने कैसे कैसे देखो वो बता रहे थे भगवान ने कहा कि अरे मनुष्य के एक बोले एक ही साथ में हम करेंगे एक साथ जो सुना रहे उनके भागवत में कहते होते एक जो सुना रहे बोले ले लिया क्या
एक देशों के लोग को ले लिया, एक इंडिया को ले लिया और एक विदेशी एक ले लिया, एक अफ्रीका को उद्योग सुना है सुंदर तो सभी के एक ही साज में डांस में भर करके सीटी मार के जब खोल दिया लेकिन तीन प्रकार के आ गया बोले आज है कोई पक्का आधा पक्का कोई ज्यादा पक्की ज्यादा पक जाते हैं अफ्रीका चलो ये उल्टा समझ तो बोल रहे हैं हम इसलिए करें भगवान एक ही साज में बा एक ही डाइस में अनंत स्वरूप में अनंत वैचित्रता नहीं होते तो उसमें आनंद की लहरें प्रकृति भी उसी प्रकार एक पेड़ में कितने पत्ते हैं एक पत्ते दूसरे पत्ते से आप देखो कहीं भी कहीं सूक्ष्म भी सूक्ष्म कितने पत्ते होते हैं अच्छा उसमें देखो कहीं नहीं कहीं इसके जो क्या बोलते हैं जो है इसलिए इंटरव्यू में दिखाते हैं इंटेलिजेंस टेस्ट करते हैं अब बताते हैं देखो ये तीन जो चार पांच जो चित्र लेंगे देखने में एक जैसे उसमें कहेंगे आपको इसमें क्या डिफरेंस है आप ऊपर से देखोगे तीन जो चित्र दिया गया सही ना बिल्कुल अगर आप बाहर में देखोगे उसमें आप एक इंटरमेंट देखेंगे इसकी वजह इंटेलिजेंस आई क्यू का आज हेलो कौन टेस्ट दे रहे आईसी आईएससी ना क्या बोलते हैं आईएस आईएस जो थे उनके भी ऐसे टेस्ट करते हैं जो भी टेस्ट वो भी करते हैं तब एक नहीं जो जो स्पॉट है जो स्टडी करना पड़ता है कौन सा प्रश्न क्या कर स्टडी हम इसलिए कह रहे हैं कि जगत वैचित्रमय है उसी प्रकार चित्र भी वैचित्र जगत जगत में जो वैरायटी हम देख रहे हैं जगत में जो भी है अंतर क्या है जिस जगत और जड़ जगत में क्या है ये जड़ जगत जो है ये विकार से परिवर्तित हो चीत जगत में वहीं पर नित्य वर्तमान उस जगत में ये विकार शब्द प्रयोग नहीं है भगवान जो माया के द्वारा भूमि
हमें
आप सोच रहे मैं एक जगह में बैठा हूँ, फिर एक जगह में वहाँ 5,000 लोग हमें समुद्र के पीछे भाग रहे हैं, उसी की तरफ जाओ तो पेड़ पौधे एक जगह में है, एक ग्राउंड है जगत में जो कुछ भी है हमें हम उत्पादन करना है हम उत्पादन कर रहे हैं, जो कुछ सत्य नहीं है सत्य रूप से हमें दिखाते हैं, इसलिए जो जान लेते हैं और माया मोह में फंसते हैं इसलिए समझ ये बोल रहे हैं माया में फंसे जीव का श्राप से माया अच्छा विनोद प्रसाद भैया बस भी देना है गुरुदेव कैन आई आस्क वन क्वेश्चन जल है आप